दिस इज अमृतसर द गुरु की नगरी एंड अमृतसर दिस टाइम हैज बिकम अ वेरी वेरी इंटेंस कॉन्टेस्ट. वी आर राइट नेक्स्ट टू द ब्यूटिफुल गोल्डन टेम्पल इन अमृतसर एंड फाइटिंग टू विन द अमृतसर सीट इज गुरजीत सिंह औजला द टू टाइम कांग्रेस एमपी फ्रॉम हेयर लुकिंग फॉर अ हैट्रिक पिटेड अगेंस्ट मिस्टर तरनजीत सिंह संधू ऑफ द बीजेपी. द बीजेपी हैज अ जिंक्स ऑन द अमृतसर सीट because 2014 its top leader Mr. Arun Jaitley lost from here. In 2019 Mr. Hardeep Singh Puri lost from here, and this time the BJP has placed its bets on Mr. Taranjit Singh Sandhu, a career diplomat whose grandfather was a co-founder of the SGPC, and he is citing his old connections with Amritsar to ask people for votes. But this time the BJP is not in an alliance with the Akali Dal, which was strong in rural Amritsar. Akali Dal is fighting separately. The Aam Aadmi Party, which won 7 out of 9 seats of assembly seats in 2022 in Amritsar, is also contesting separately from the Congress Party in a four-cornered contest. The Congress is asking for votes, citing the unfulfilled promises by the AAP government, while the BJP is saying that believe in Narendra Modi and vote for Taranjit Singh Sandhu. अमृतसर हमेशा एक हॉट सीट रहती है. आप दो भाई एमपी हैं, सिद्धू जी ने यहाँ पे 3 हैट्रिक लगाई थी जीतने की, दोबारा हैट्रिक लगेगी आपको लगता है अमृतसर में? बिल्कुल, ये हमारे जो अमृतसर के लोग हैं उनका जो हमेशा ही प्यार मोहब्बत है वो मेरे साथ मिला है, कांग्रेस पार्टी को मिला है, और मेरे को लग रहा है कि जो सेकुलर थॉट है अमृतसर की वो हमेशा चाहती, जो आदमी विकास करता है, जो आगे सब लोगों को साथ लेके चलता है गुलदस्ते की तरह. औजला साहब, पिछली बार आपने हरदीप सिंह पुरी जी को हराया यहाँ से बीजेपी से, इस बार बीजेपी ने तरनजीत सिंह संधू जी को भेजा है. यूएस में एम्बेसडर रहे हैं इंडिया के, कई बातें वो भी कर रहे हैं, डेवलपमेंट के वादे कर रहे हैं, बोल रहे हैं मैं अमृतसर को चेंज कर दूंगा. क्या आपको चैलेंज लगता है तरनजीत जी से? पहली बात है कि मैं तो हरा नहीं सकता, लोगों ने उसको हराया है, मैंने किसी को, देखो मैं तो एक छोटा आदमी हूँ. जो तरनजीत जी हैं वो देखो वो जो आइडियोलॉजी दे रहे हैं वो अपने फादर साहब की बात करते हैं, सरदार तेजा सिंह समुद्री जी वो सिखों के जो SGPC है उसके फाउंडर रहे थे, लेकिन उनकी एक लड़ाई थी उस समय, उन्होंने एक एजिटेशन किए थे किसके अगेंस्ट, जो अंग्रेज हुकूमत है और जो हमारे लोग उनके साथ बैठे थे, यही लोग जिनकी गोदी में आप तरनजीत संधु जी बैठे हैं. तो जिस आदमी के ऊपर अपने ग्रैंड फादर की जो लेगेसी है, जो उसका जो जिसके साथ वो लड़ाई लड़ता रहा है, अब उन ताकतों में जाकर संधु साहब बैठ गए हैं, लोग सवाल करते हैं. दूसरा किसान मजदूर है जो 700 किसान शहीद हुआ है, वो लोग शांतमय तरीके से इनसे प्रश्न करते हैं कि हमारे प्रश्न के जवाब दो, ये क्यों हुआ, एक साल तक हमें क्यों तकलीफ दी गई, उस पर बात नहीं होती. Your family has a rich, illustrious history associated with Amritsar. What is the feeling like to campaign here in Amritsar? Well, you can see the atmosphere yourself. I was in public service for 36 years. This is also a public service, but in a different way. I must say that throughout the Amritsar constituency, including in the rural areas, focus is on actually development, and people are realizing that they have been taken for a long ride and there has not been much development in the last decade. I just met the MP of the seat, Mr. Aujla, at a rally. He is citing many development works. He is even citing Vande Bharat and, you know, IIMs coming to Amritsar. All is work as the MP. So, well, you can see, just go around and ask people, where is the development of Amritsar? Just you can look at this itself. You know, the problems of law and order, in fact, was visible even in his rally. Yeah. The problem of drugs has gone worse. He has been MP for 2 years. The incomes, the productivity, the employment, both in rural sector and urban sector, have gone down. We are at Amritsar's famous Pramada Taba, and with the local Amritsaris and Punjabis here feasting on lunch here. The Amritsar mein is baar fight bada tense ho gaya hai. Aujla saab do baar se MP hain, par BJP ne Taranjit Singh Sandhu ji ko utar diya hai. Akali Dal ke bhi candidate hain, Aam Aadmi Party ke bhi candidate hain. Kya hoga Amritsar mein? Kya lagta hai aapko? So best of the best hoga jo Amritsar mein hoga, jo
खोलता टाइमिंग जो भी है जो चल रहा है तो डेवलपमेंट तो होनी चाहिए। कैंडिडेट कोई भी है मतलब क्या इम्प्रूवमेंट लेके आते हैं वो मैटर करते हैं। नो डाउट कोजला साहब ने भी बहुत इम्प्रूवमेंट करी है, चाहे एयरपोर्ट के फ्लाइट्स के मामले में करें, चाहे ट्रांसपोर्टेशन के मामले में करें, इंफ्रा के मामले में सब इम्प्रूवमेंट तो हुई है। बट अगर बात करें जोशी साहब की तो उनके टाइम पे भी हुई थी, जब वो जब अकाली दल बीजेपी के साथ थे, तो मतलब चैलेंज तो रहेगा, फाइट रहेगी। तो जो बेस्ट मैं तो कहता हूँ बेस्ट ऑफ बेस्ट कैंडिडेट आए जो भी है, मतलब डेवलपमेंट करे, ये नहीं है कि मतलब गैप ही हो जाए, सीट ले और निकल जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। फाइट के अंदर अभी जो कैंडिडेट इनके अपोजिशन में अनिल जोशी है ना, वो हमारे अमृतसर के लोकल हैं, बीजेपी के कैंडिडेट है वो मतलब आउट ऑफ अमृतसर है, कांग्रेस के कैंडिडेट है वो विद इन अमृतसर है, तो फाइट तो है। वी आर इन द फेमस हेरिटेज स्ट्रीट ऑफ अमृतसर दैट गोज अप टिल द फेमस गोल्डन टेम्पल बिहाइंड मी एंड अ ग्रुप ऑफ लोकल शॉपकीपर्स हियर। इलेक्शंस आर कमिंग, चुनाव आने वाला है जी, 1 तारीख को वोट डालेंगे अमृतसर में, हुआ कुछ अमृतसर में काम आपको लगता है? काम तो काफी हुआ जी, ये गोल्डन हेरिटेज स्ट्रीट जो बनी है ये 4-5 साल पहले बहुत अच्छा काम हुआ है इधर भी। आगे भी हम ये चाहते हैं कि जो अमृतसर में या पंजाब में अच्छा काम करेगा उसी को वोट देंगे जी। लेकिन ये चुनाव का महोत्सव है, हम चाह रहे हैं कि ज्यादा से ज्यादा लोग वोट करें, किसी भी पार्टी को करें, अच्छे कैंडिडेट को करें, पढ़े लिखे को करें, और प्रोग्रेस जितनी ज्यादा से ज्यादा हो पंजाब की वो सबके लिए अच्छा है। पंजाब एक स्टेट है जब कांग्रेस अभी भी स्ट्रांग है, बाकी जगह ना हो पर पंजाब में स्ट्रांग है, आपको लगता है इस बार कांग्रेस स्ट्रांग रहेगी यहाँ पे इस बार भी? बिल्कुल बिल्कुल रहेगी सर, कांग्रेस पिछले 2 सालों से जीत रही है, 2 बार जीत चुकी है, तो इस बार भी कांग्रेस का जोर थोड़ा ज्यादा है बाकी पार्टियों के। औजला साहब हैट्रिक लगा सकते हैं यहाँ से, आपको लगता है? बिल्कुल बिल्कुल सर, लगा सकते हैं। औजला साहब ने आपको लगता है? हाँ जी किया, यहाँ पे किया है बिल्कुल। और जो जिस पार्टी की सबसे ज्यादा बात होती थी यहाँ पे, झाड़ू वाली पार्टी, आम आदमी पार्टी, जिसने पूरा स्टेट जीत लिया 2 साल पहले, अब उसकी बातचीत थोड़ी कम लग रही है। ऐसा है कि जो वादे उन्होंने किए थे उनके ऊपर अभी उनको पूरा नहीं कर पा रहे, ठीक ढंग से पूरा नहीं कर पा रहे हैं। छोटी पार्टी है, टाइम लगेगा, लेकिन यहाँ तो चौतरफा मुकाबला हो गया, पहले दो कैंडिडेट थे, अब चार हो गए, तो अभी कुछ किसी का भी कैप आना बड़ा मुश्किल है जी। लेकिन हम तो चाहेंगे कि विकास के नाम पे और देश हित के लिए वोट करना चाहिए। ऐत की राहुल गांधी ने सच्चे मन ने इतने आके सेवा की है, ऐत की झोली च फल पैना ही पैना जी, ए भी तुम दस दी कांग्रेस ने ऐत की है भी होना ही होना सारे बने। कांग्रेस अच्छा करी पंजाब, अच्छा क्या उसका बहुत ज्यादा प्रॉफिट होगा इसकी। तो काइंड ऑफ अ मिक्स्ड ओपिनियन यू सी फ्रॉम एवरीबॉडी हियर, सम वन जेंटलमैन हियर सेइंग दैट इफ द सेम गवर्नमेंट इन सेंटर एंड स्टेट बैटिंग फॉर द बीजेपी इट इज बेटर दैन द गवर्नमेंट वर्क्स इन नेशनल इंटरेस्ट। वन जेंटलमैन हियर इज सेइंग दैट राहुल गांधी केम टू द गोल्डन टेम्पल, डिड सेवा फॉर द गुरु, एंड दैट इज वाई पीपल विल फॉरगिव राहुल गांधी एंड गिव हिम वोट्स। पर अदर पीपल ऑल्सो, लॉट ऑफ पीपल इन फैक्ट आर टेलिंग अस दैट आम आदमी पार्टी हैज नॉट बीन एबल टू डिलीवर ऑन इट्स प्रॉमिसेज व्हिच इट हैड मेड 2 years बैक, एंड इट सीम्स पॉपुलैरिटी सीम्स टू बी वेनिंग दिस टाइम। जमन शर्मा विद चिंतन फ्रॉम द गोल्डन टेम्पल फॉर CNN News 18.